Good morning, students. Today we will start chapter The Canary of English Reader Unit Animal World. Canary is a small yellow bird of 4-5 inch. Okay, now we will start chapter. Somu's father had given him a wonderful gift on his birthday. जो सोमू के फादर होते हैं वो एक उसको बहुत ही वंडरफुल, बहुत ही अद्भुत, बहुत अच्छा अनोखा सा गिफ्ट देते हैं उसके बर्थडे के ऊपर। अ लिटल येलो कैनरी, एक छोटा येलो कलर का बर्ड कैनरी। सोमू नेम्ड हर मॉली, सोमू उसका नेम क्या रखता है? मॉली। मॉली सैंग सॉफ्टली एंड स्वीटली, मॉली बहुत ही सॉफ्टली और स्वीटली गाना गाती है। एट फर्स्ट सोमू लुक्ड आफ्टर द बर्ड, शुरू शुरू में तो सोमू उसका बहुत ध्यान रखता है। ईच डे ही क्लीन्ड हर केज, हर रोज़ वो उसका केज साफ़ करता है। केज मीन्स पिंजरा। गिव हर सीड्स एंड फ्रेश वाटर, वो उसको खाने के लिए बीज देता है और फ्रेश वाटर देता है। एट द टी टाइम ही गेव हर अ लम्प ऑफ शुगर, और इवनिंग के टाइम, टी टाइम, वो उसको एक लंप देता है शुगर की। मॉली वॉज वेरी हैप्पी इन हर केज, मॉली अपने केज में बहुत ही खुश थी। मॉलीज फ्रेंड वर वेरी जेलस ऑफ हर, जो मॉली के फ्रेंड होते हैं, मॉली के फ्रेंड कौन कौन होंगे? जो दूसरे बर्ड्स होते हैं वो उससे काफ़ी जेलस करते होते हैं कि जो उसका मतलब केयर टेकर है वो बहुत उसकी बहुत अच्छी केयर कर रहा है। वो तो जो मतलब मॉली है काफ़ी अच्छी लाइफ स्पेंड कर रही है, उसको खाने की कोई दिक्कत नहीं है, किसी चीज़ की भी कोई दिक्कत नहीं है। सोमूज फ्रेंड्स वुड कम टू सी मॉली एवरी डे, सोमू के फ्रेंड भी जो होते हैं वो मॉली को डेली देखने के लिए आने लग जाते हैं। शी वुड सिंग स्वीट सॉन्ग्स फॉर देम, वो उनके लिए मीठे मीठे गाने गाती है। आफ्टर सम वीक्स सोमू लॉस्ट इंटरेस्ट इन मॉली, आफ्टर सम वीक्स, कुछ हफ्तों के बाद सोमू का इंटरेस्ट जो मॉली में वो कम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। नाउ इट वॉज नो लॉन्गर फन टू लुक आफ्टर हर, अब उसको उसको देखने में मतलब कोई मज़ा नहीं आता, मतलब वो इस चीज़ को इन्जॉय नहीं करता। वन डे ही डिड नॉट क्लीन द केज, एक दिन वो उसका पिंजरा साफ नहीं करता। अनदर डे ही डिड नॉट फीड हर, अगले दिन वो उसको खाना नहीं देता। एंड देन वर्स्ट ऑफ ऑल ही फॉरगेट टू गिव हर वाटर, और उसके बाद जो सबसे दुखदायक बात थी, सबसे घटिया बात थी, वो ये थी कि वो उसको पानी देना भी भूल गया। फॉरगॉट, फॉरगॉट मीन्स भूल जाना। मॉली वॉज वेरी अनहैप्पी, जो मॉली थी वो बहुत ही नाखुश थी। नाखुश मतलब वो बहुत ही, अनहैप्पी मीन्स सैड भी, वो बहुत ही दुखी थी। सोमू लव्ड हर नो लॉन्गर एंड शी कुड नॉट सिंग बिकॉज शी वॉज सो थ्रस्टी, कहते हैं कि जो सोमू था अब उसका प्यार उसके लिए ख़त्म हो गया था, और अब वो एंड शी कुड नॉट सिंग बिकॉज शी वाज सो थ्रस्टी, और अब वो गाना भी नहीं गा सकती थी क्योंकि वो बहुत ही प्यासी थी। शी वेंट टू हर वाटर डिश, वो अपने पानी का जो उसका बाउल रखा हुआ था वो उसके पास जाती है। होपिंग देयर माइट बी जस्ट अ ड्रॉप ऑफ वाटर, उसको होप थी कि शायद वहाँ पे पानी की कोई ना कोई बूंद होगी। बट देयर वाज नॉट एनी, लेकिन वहाँ पे पानी की कोई भी बूंद नहीं थी। तो इससे हम क्या एस्टिमेट लगा सकते हैं कि सोमू ने मॉली को कितने दिनों से अब कुछ भी खाने पीने के लिए नहीं दिया था, क्योंकि अब उसका इंटरेस्ट उसमें बिल्कुल ख़त्म हो गया था, वो बोर हो गया था उससे। ट्वीट ट्वीट कॉल्ड मॉली लाउडली, तो कहते हैं कि जो मॉली होती है वो लाउडली, मतलब ट्वीट ट्वीट है उसकी साउंड बोलने की। मॉली लाउडली ट्वीट ट्वीट करके मतलब कि बोलती है। बट सोमू वाज बिजी प्लेइंग विद हिज न्यू टॉय गन एंड टुक नो नोटिस ऑफ द लिटिल बर्ड, और जो सोमू होता है वो उसमें बिज़ी होता है, अपनी जो न्यू टॉय गन है उसके साथ खेलने में बिज़ी होता है, और वो उस छोटे बर्ड की तरफ कोई भी ध्यान नहीं देता। शी क्राइड एंड हर फ्रेंड्स फेल्ट
वेरी सॉरी फॉर हर, वो बहुत ज़ोर से चिल्लाती है और उसके जो फ्रेंड्स होते हैं उनको उसके ऊपर बहुत ही तरस आ रहा होता है, मॉली के फ्रेंड्स को। टीयर्स रैन डाउन हर फेस, उसके फेस के मतलब वो रोना शुरू कर देती है, जो टीयर्स होते हैं उसके फेस के ऊपर से निकल के बाहर गिरने लग जाते हैं, आइज़ के ऊपर से निकल के फेस पे आने लग जाते हैं। ओ आई एम इन दिस केज, मैं इस केज में हूँ, पिंजरे में हूँ, एंड आई कांट गेट आउट टू फाइंड फूड एंड वाटर फॉर माई सेल्फ, और मैं यहाँ से बाहर नहीं जा सकती पानी लेने के लिए और खाना लेने के लिए खुद के लिए। शी सैड, चिरपी द स्पैरो वॉज सैड टू एंड सैड, चिरपी जो एक स्पैरो होती है वो भी उसके लिए बहुत ही दुखी होती है। वी विश वी कुड हेल्प यू, वो कहती है कि काश हम तुम्हारी हेल्प कर सकते। द लिटल कैनरी ड्रॉप्ड हर लिटल येलो हेड एंड प्रे टू गॉड, मतलब वो इतनी बेबस और इतनी लाचार हो जाती है भूख और प्यास के कारण कि वो मतलब उसका जो सर होता है वो नीचे की तरफ रख के लेट जाती है और भगवान से प्रे करने लग जाती है। अर्ली नेक्स्ट मॉर्निंग, मतलब अगली ही सुबह सुबह जल्दी, सोमूज मदर केम टू वेक हिम, सोमू की मदर उसको उठाने के लिए आती है। शी वॉज सरप्राइज्ड व्हेन शी डिड नॉट हियर द स्वीट वॉइस ऑफ द कैनरी, कहती कि वो हैरान हो जाती है, सरप्राइज्ड हो जाती है जब उसको कैनरी की स्वीट वॉइस सुनने के लिए नहीं मिलती, क्योंकि जैसे ही वो डेली सोमो को उठाने के लिए आती है तो कैनरी ची ची करने लग जाती थी, ट्वीट ट्वीट, और मतलब उसको काफ़ी अच्छा लगता था। आज वो हैरान हो गई कि कैनरी ने बिल्कुल भी आवाज़ नहीं की। शी पीड इनटू द केज, वो केज की में अंदर झांक के देखती है। मॉली वॉज लाइंग देयर हाफ डेड, मॉली वहाँ पे अधमरी सी पड़ी होती है, मतलब उसको होश हवास नहीं होते, उसकी सांस चल रही होती है बस। सोमूज मदर टुक हर आउट ऑफ द केज केयरफुली, सोमू की मदर उसको बड़े ही ध्यान से सावधानी पूर्वक उसके पिंजरे से बाहर निकालती है। एंड स्ट्रोक्ड हर येलो फीदर्स, और उसके येलो पंखों को झंझोड़ती है। शी फेड द लिटल बर्ड विद फ्रेश सीड्स एंड वाटर, वो उस छोटे बर्ड्स को फ्रेश सीड्स देती है और पानी देती है पीने के लिए। शी वॉज वेरी एंग्री विद हर सन, वो अपने बेटे के साथ बहुत ही नाराज़ होती है, किस बात के लिए कि उसने उसकी अच्छी केयर नहीं की। सोमू, वट आ ड्रेडफुल थिंग, सोमू ये क्या कितनी घटिया बात है। इफ़ यू कांट लुक आफ्टर दिस पुअर क्रिएचर, कि अगर तुम इस गरीब प्राणी का ध्यान, मतलब बेजुब इस बेचारे लाचार प्राणी का ध्यान नहीं रख सकते, यू हैव नो राइट टू कीप इट, कि तुम्हें इसको रखने का भी कोई अधिकार नहीं है। आई एम सो अशेम्ड ऑफ यू, कि मतलब मुझे तुम पर बहुत ही गुस्सा आ रहा है, मुझे तुम पर बहुत ही शर्म फील हो रही है। सेड द मदर, मदर ने कहा। सोमू बर्स्ट इनटू टीयर्स एंड फेल्ट सॉरी, सोमू मतलब बुरे तरीके से रोने लग गया। नाउ यू कैन सी द टीयर्स ऑन द फेस ऑफ सोमू, और उसने सॉरी फील की। देयर आफ्टर ही लुकड आफ्टर मॉली, उसके बाद वो मॉली का उसने बहुत ही ध्यान रखना शुरू कर दिया। द लिटल कैनरी वेरी वेल, और जो अब लिटल कैनरी थी वो बहुत ही अच्छी हो गई थी। I hope students now you all are able to understand the chapter canary. You have to write underlined word as dictation in your notebook, and you have to learn these words thoroughly. First word is wonderful, birthday, canary, Molly, softly, sweetly, cleaned, case. After that, lump, sugar, jealous, friends,
every day, interest, weeks, forgot, worst, unhappy, longer, because, dish, hopping, called, loudly, notice, tears, sparrow, dropped, prayed, surprised, peered, carefully, stroked, feathers, dreadful, creature, ashamed. Thank you. Have a nice day.